फालतू निकम्मा, जल्दी से तैयार हो रे, तेरे लिए लड़की देखने जाना है रे। क्या लड़की देखने? अभी मैं तैयार होता हूँ रे। माँ, मैं कैसा लग रहा हूँ रे? स्मार्ट तो लग रहा हूँ ना? बेटा तू तो चांद का टुकड़ा जैसा लग रहा है रे। क्या? तेरे दादा कहाँ रह गए रे? ये कभी भी टाइम पे नहीं आते हैं। जल्दी गाड़ी में बैठो रे, वैसे ही बहुत लेट हो गया है रे। जल्दी चलो रे माँ, मुझसे रहा नहीं जा रहा है रे। माँ, जल्दी से बुढ़ऊ को बोलो लड़की को बुलाए रे, मुझसे रहा नहीं जा रहा है। लो बेटा, आ गई तेरी दुल्हनिया। عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة خوش رقصة عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها الصبوحة आगे का पार्ट देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें पार्ट